नमस्कार डियर स्टूडेंट्स, नमस्कार डियर स्टूडेंट्स। टुडे विल डिस्कस द चैप्टर द ड्राउनिंग वर्जन। दिस इज एन एक्सट्रैक्ट फ्रॉम ए वन एक्ट प्ले द ड्राउनिंग वर्जन। इन दिस चैप्टर देर आर थ्री कैरेक्टर्स। टैप्लो इज स्टूडेंट ऑफ 16 ईयर्स एंड हिज टीचर Mr. Croker Harris, a middle-aged teacher, and third is a science teacher, Frank. He is a young teacher of science. And then briefly we talk about Mrs. Harris, wife of Mr. Croker Harris. Her name is Millie. She is in her late 30s. Mr. Croker Harris gives some extra work to Taplow for his being absent a day before, and actually the day Taplow comes is the last day of the term. Usually other teachers do not punish like that. They do not ask their students to come on the last day of the term, but Mr. Croker Harris does show. And meanwhile Taplow waits for Mr. Croker Harris. There comes another teacher, Mr. Frank, a young teacher of science, and a conversation takes place between Taplow and Frank. Frank asks him the reason of being there, and his name, and Taplow answers him that his name is Taplow and he is not a science student, that's why the teacher does not know him, and he has come there to do the extra work given by Mr. Croker Harris. So rest of the thing let us discuss in this chapter itself. Let's move ahead. This is an excerpt from the Browning version. The scene is set in a school. Frank is young and Croker Harris middle-aged. Both are masters. Taplow is a boy of 16 who has come in to do extra work for Croker Harris, but the latter has not yet arrived and Frank finds Taplow waiting. Frank, the conversation begins here. Frank notices a student named Taplow in the school premises and he asks him, "Do I know you? Kya main aapko janta hoon?" Means, are you a student of mine? Taplow answers him, "No, sir, you do not know me." Frank then asks, "What's your name?" Frank then asks to Taplow, "What's your name?" Taplow answers him, "Sir, my name is Taplow." Frank, "Taplow? This name? A student by this name? No, I don't know any student by this name. You are not a scientist, I gather." And further he says that, "As far as I guess, there is no student by this name in my science class." Means, you are not a science student. Taplow, "No sir, I am still in the lower fifth." Taplow answers him that he is not a student of science because he is still in the lower fifth class and he cannot specialize until next term. He is in lower fifth
And in next term, only after promoting, getting promoted to next term, one can specialize. So he says that I cannot specialize, I can't specialize until next term. जब तक कि मैं next term में नहीं चला जाता हूँ, I can't specialize. That's to say, if I have got my remove, all right. If I have got my remove, remove here means promotion to next division. यदि मुझे promotion मिल गया, यदि मैं pass हो गया, तब जा सकता हूँ और तब मैं स्पेशलाइज कर सकता हूं. सो फार आई कांट स्पेशलाइज. फ्रैंक, डोंट यू नो इफ यू गॉट योर रिमूव. देन फ्रैंक आस्क हिम, तुम्हें मालूम नहीं इफ यू हैव रिसीव्ड योर रिमूव और नॉट, इफ यू हैव बीन प्रमोटेड टू द नेक्स्ट क्लास, नेक्स्ट टर्म और नॉट. एट दिस Taplow answers him, no sir, Mr. Croker Harris doesn't tell us the results like the other masters. इस पर Taplow कहता है, नहीं सर, Mr. Croker Harris doesn't tell us the results like the other masters. Mr. Croker Harris ऐसे नहीं है, दूसरे teachers की तरह नहीं है जो अपना result पहले बता देते हैं, जो रिजल्ट पहले बता देते हैं. सो इट मीन्स इन मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम देर आर मैनी टीचर्स और देर आर सच टीचर्स ऑल्सो हु अनाउंस द रिजल्ट बिफोर एंड मिस्टर क्रोकर हैरिस इज नॉट लाइक दैम. एक्सेप्ट a short extract from writing, movie or music. So this is an extract from a play, the Browning version. Later, denoting the second mentioned person of the two people, जो दूसरा व्यक्ति होता है जिनके बारे में जिक्र किया जाता है. Remove, a division in British schools. ये एक division होती है British schools में, means एक sort of class. Frank then asked him, why not? What does he mean by this? Why not Mr. Croker Harris tell the result before? क्यों नहीं बताते वो? At this Taplow answers him, well, you know what he is like, sir. At this Taplow answers him, you see that what kind of person he is, sir. मीन्स आप तो जानते हैं सर वो किस तरह के व्यक्ति हैं, कैसे हैं वो. फ्रैंक, आई बिलीव देर इज अ रूल दैट फॉर्म रिजल्ट शुड ओनली बी अनाउंस्ड बाय द हेडमास्टर ऑन द लास्ट डे ऑफ टर्म. एंड फ्रैंक एग्रीज टू द रूल फॉलोड बाय मिस्टर क्रोकर हैरिस. हाँ, कहता है मेरा विश्वास है कि एक नियम है दैट फॉर्म जो ये बताता है कि रिजल्ट है वो हेडमास्टर के द्वारा टर्म के लास्ट डे पर ही अनाउंस किए जाने चाहिए. Taplow, यस, बट हु एल्स पेज अटेंशन टू इट. इस पर Taplow आंसर्स करता है, बट हु एल्स पेज अटेंशन टू इट, लेकिन इस तरह के रूल की तरफ ध्यान कौन देता है. मीन्स ही इज अगेन हाईलाइटिंग द सिस्टम ऑफ एजुकेशन. देर आर टीचर्स हु डोंट पे अटेंशन टू सच काइंड ऑफ रूल्स which have been framed, by the system, and often teachers do not follow such rules, though they are in the welfare of the students and the system as well, except Mr. Croker Harris. But here is a but Mr. Croker Harris follows, except Mr. Croker Harris. Croker Harris को छोड़ के कोई rule follow नहीं करता है, कौन ध्यान देता है. Frank, I don't admit, but that's no criteria. I admit. Frank agrees, or you can say admit, that
आई डोंट, मैं फॉलो नहीं करता हूँ या मैं ध्यान नहीं देता हूँ, आई डोंट पे अटेंशन टू सच ए रूल, बट आई एडमिट, लेकिन मैं स्वीकार करता हूँ दैट सच रूल शुड बी फॉलोड, बट दैट्स नो क्राइटेरिया, लेकिन ये कोई क्राइटेरिया नहीं है दैट वन शुड अनाउंस रिजल्ट बिफोर द लास्ट डे ऑफ द टर्म. सो यू गॉट टू वेट अंटिल टुमारो टू नो योर फेट, हैव यू? सो यू गॉट टू वेट, इसलिए आपको इंतजार करना होगा अंटिल टुमारो, कल तक के लिए, बाय द नेक्स्ट डे, टू नो योर फेट, टू नो योर फेट, अपना भाग्य जानने के लिए, मीन्स इफ यू हैव पास, इफ यू गॉट प्रमोटेड टू द नेक्स्ट क्लास और नॉट, हैव यू क्या नहीं? टेप्लो, यस सर, हाँ, यू विल हैव टू वेट, मीन्स आई विल हैव टू वेट टू नो इफ आई हैव बीन प्रमोटेड टू द नेक्स्ट टर्म और नॉट बाय द नेक्स्ट डे. क्राइटेरिया, द वर्ड मीनिंग इज स्टैंडर्ड बाय विच समथिंग इज जज्ड. फ्रैंक सपोजिंग द आंसर इज फेवरेबल, व्हाट देन? द कन्वर्सेशन मूव्स अहेड विद फ्रैंक आस्किंग टैप्लो डिस्कशन. सपोजिंग द आंसर इज फेवरेबल, व्हाट देन? मान लो कि आंसर जो इसका आएगा वो फेवरेबल, मीन्स यू विल बी प्रोमोटेड टू द नेक्स्ट टर्म, व्हाट देन, क्या करोगे तब? टैप्लो, ओ साइंस सर, ऑफ कोर्स आई विल सर्टेनली चूज साइंस, आई विल सर्टेनली चूज साइंस स्ट्रीम. फ्रैंक, सैडली यस वी गेट ऑल द स्लैकर्स, और इस पर फ्रैंक कहता है सैडली, मीन्स ही इज सैड टू से दिस, बड़े दुख के साथ, यस हाँ वी गेट ऑल द स्लैकर्स, स्लैकर्स मीन्स एयर जो काम चोर होते हैं, दोज लेजी पर्सन, हमें सारे काम चोर हमें ही मिलते हैं साइंस स्ट्रीम में, मीन्स सारे काम चोर साइंस स्ट्रीम को चुनते हैं, सो दोज हु हैव टेकन साइंस डोंट गेट डिसअपॉइंटेड हियर. टैप्लो प्रोटेस्टिंगली, आई एम एक्सट्रीमली इंटरेस्टेड इन साइंस सर, टैप्लो कहता है, विरोध करता है, प्रोटेस्ट करता है द रिमार्क मेड बाय फ्रैंक ऑन स्टूडेंट्स लाइक हिम. आई एम एक्सट्रीमली इंटरेस्टेड इन साइंस सर, मेरी बहुत रुचि है साइंस में, दैट्स व्हाई आई वांट टू चूज इट. फ्रैंक, आर यू? आई एम नॉट. यू, फ्रैंक सेज, आर यू? आई एम नॉट. यू मे बी इंटरेस्टेड इन साइंस बट आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन साइंस, नॉट एट लीस्ट इन द साइंस आई हैव टू टीच, कम से कम वो साइंस दैट आई हैव टू टीच इन स्कूल. टैप्लो, वेल एनी वे सर, इट्स अ गुड डील मोर एक्साइटिंग देन दिस मक, इंडिकेटिंग हिज बुक. टैप्लो आंसर्स हिम, वेल, खैर ठीक है, एनी वे कोई बात नहीं. एनी वे दिस इज ए वर्ड यूज To change the course of objection, of disagreement, and to move ahead. Khair chodo. Sir, it's a good deal more exciting than this muck. It's a good deal more exciting than this muck. Means to learn science, to read science, to study science is a good deal. Ye ek achha kaam hai. Bajaye ki is muck. Muck means here a waste. एक बेकार, यूजलेस, इंडिकेटिंग इस बुक, अपनी बुक की तरफ इशारा करते हुए कहता है इस बेकार की चीज पढ़ने से तो ये अच्छा है. रबिस डर्ट, मक मीन्स हियर रबिस डर्ट. फ्रैंक, व्हाट इज दिस मक, क्या कूड़ा लिए हुए? एस्चिलस सर, द अगामेमनन, मीन्स एक राइटर है जिसका नेम है एस्चिलस, उसको एक बुक है द अगामेमनन, उसको लिए हुए था. फ्रैंक, एंड यूर कंसीडर्ड व्यू इज दैट अगामेमनन इज मक, एंड फ्रैंक आस्क हिम दैट इफ, आस्क हिम इफ ही कंसीडर्स दिस बुक इज ए मक,
द बुक नेम्ड आगमेम्नन इज अ मक, ये एक रबिस है. आगमेम्नन बुक एक रबिस है. समवेयर ऑब्जेक्टिंग टू इट. टेप्लो, वेल नो सर, आई डोंट थिंक द प्ले इज मक. एग्जैक्टली, आई सपोज इन अ वे इट्स रादर अ गुड प्लॉट. टेप्लो सेज, वेल नो सर, नहीं सर, मुझे ऐसा नहीं लगता है. आई डोंट कंसिडर इन दिस मैनर. आई डोंट थिंक द प्ले इज मक, और मुझे नहीं लगता कि ये जो नाटक है ये मक है, रबिस है. एग्जैक्टली, आई सपोज, एग्जैक्टली पूर्णतया, आई सपोज इन अ वे इट्स रादर ए गुड प्लॉट. मुझे लगता है एक तरह से ये इट्स रादर ए गुड प्लॉट. इट हैज अ गुड प्लॉट, इट हैज अ गुड स्टोरी. इसकी कहानी अच्छी है. रियली ए वाइफ मर्डरिंग हर हस्बैंड एंड ऑल दैट. जिसमें वास्तव में एक जो वाइफ है वो अपने हस्बैंड का मर्डर कर देती है एंड ऑल दैट, और इस तरह का सब कुछ. आई ओनली मीन्ट द वे इट इज टॉट टू अस. मेरा अभिप्राय केवल इतना है कि जिस तरह से ये हमें पढ़ाई जाती है, दैट इज ए रबिस थिंग, दैट इज अ मक. Just a lot of Greek words strung together and 50 lines if you get them wrong. काफी ग्रीक वर्ड्स जो हैं वो जोड़ दिए जाते हैं, strung together, इकट्ठे कर दिए जाते हैं, जोड़ दिए जाते हैं, and 50 lines if you get them wrong. और 50 lines आपको लिखनी होती हैं यदि आप उनमें से किसी को गलत लिख देते हो तो. So, by this statement, Taplo is somewhere putting a question mark on the way literature is taught. So, slackers, the word meaning lazy students who are not motivated, muck useless, which is of no good or use, Aeschylus, he was an ancient Greek tragedian. Tesdian, who is referred to as father of Tesdi. Tesdi, Tesidian. Agamemnon, he was the king of Mycenae in Greek mythology. Tesdi, Tesdian. Yes, these words are difficult to pronounce. Strung together to combine two different things into something useful. You sound a little bitter when Taplo answers in that manner. Taplo means puts a question mark on the way subjects are taught in school. Then Frank notices it and says, you sound a little bitter. Tum thoda jyada katu bol rahe ho, Taplo. Taplo, I am rather sir, हाँ मैं थोड़ा कुछ ज्यादा आलोचना कर रहा हूं. He is critical in his views. Frank, captain, captain, means you are critical of the way subjects are taught in the school because you have been made to stay. You have been made to stay in the school as a punishment. इसलिए कर रहे हो ऐसा. Taplo, no sir, extra work. नहीं, मैं स्कूल में रोका नहीं गया हूं, बल्कि मुझे एक्स्ट्रा वर्क दिया गया है. दिस इज एन एक्स्ट्रा वर्क ऑन द साइड ऑफ मिस्टर क्रोकर हैरिस. फ्रैंक, एक्स्ट्रा वर्क ऑन द लास्ट डे ऑफ स्कूल मीन्स इज On the last day of the school, you have been given extra work. What is the use of it? इसका क्या फायदा है? ये आपको स्कूल के लास्ट दिन में आपको एक्स्ट्रा वर्क दिया गया है. Taplo, yes sir, I might be playing golf. Otherwise, Taplo कहता है, yes sir, I have been given extra work. Otherwise, I would have been playing golf. You would think he had have enough to do anyway himself, considering he is living tomorrow for good. But oh no, I missed a day last week when I was ill, so here I am, and look at the weather, sir. You would think, aap sochoge, he'd have enough to do anyway himself, considering he is living for good. Aap sochoge ki wo
उसके पास काफी कुछ होगा करने के लिए. कंसिडरिंग ही इज लिविंग टुमारो फॉर गुड, ये सोचते हुए कि कल वो छोड़ के जा रहा है हमेशा के लिए इस क्लास को. बट ओ नो, आई मिस्ड अ डे लास्ट वीक व्हेन आई वाज इल. लेकिन नहीं, ऐसा नहीं, मैंने एक दिन मिस कर दिया था प्रीवियस वीक में. आई वाज इल ड्यू टू द इलनेस, बीमारी की वजह से. सो हियर आई एम, इसलिए आज मैं यहाँ आया हूँ. एंड लुक एट द वेदर सर, मौसम देखो कितना अच्छा है गोल्फ खेलने के लिए. फ्रैंक, बैड लक, स्टिल देर इज वन कम्फर्ट, यू आर पैटी वेल सर्टेन टू गेट योर रिमूव टुमारो फॉर बींग ए गुड बॉय इन इन टेकिंग एक्स्ट्रा वर्क. फ्रैंक सेज बैड लक, ये तुम्हारा बैड लक है, यू आर अनफॉर्चुनेट इन दिस रिगार्ड. बट एक चीज सर्टेन है, कम्फर्ट उसको सांत्वना देते हुए कहता है, कम्फोर्टिंग हिम, दैट यू आर सर्टेनली गोइंग टू गेट योर प्रमोशन टू द नेक्स्ट क्लास टुमारो, फॉर यू हैव शोन दैट यू आर ए गुड स्टूडेंट बाय टेकिंग दिस एक्स्ट्रा वर्क. आपने एक्स्ट्रा वर्क लेकर यहाँ पे शो कर दिया कि तुम एक अच्छे स्टूडेंट हो, और इसके फलस्वरूप तुम्हें निश्चित रूप से कल रिमूव मिल जाएगा. टैपलो का रिएक्शन क्या है इस पर, लेट अस सी. टैपलो, वेल आई एम नॉट सो श्योर, मुझे विश्वास नहीं है. दैट वुड बी ट्रू ऑफ द ऑर्डिनरी मास्टर्स, ऑल राइट, दे जस्ट डोंट डेयर नॉट टू गिव अ चैप अ रिमूव आफ्टर हिज टेकिंग एक्स्ट्रा वर्क. टैपलो सेज, आई एम नॉट सो श्योर, मुझे इतना विश्वास नहीं है. दैट वुड बी ट्रू ऑफ द ऑर्डिनरी मास्टर्स. वट फ्रैंक इज सेइंग, वट फ्रैंक इज सेइंग इज दैट विल बी ट्रू, दैट विल बी ट्रू इफ यू टॉक अबाउट ऑर्डिनरी मास्टर्स. वो ऑर्डिनरी मास्टर के लिए तो ठीक होगा जो कह रहे हैं, वो सच होगा कि ऑर्डिनरी मास्टर्स इफ दे गिव एक्स्ट्रा वर्क टू ए स्टूडेंट, दे सर्टेनली गिव दैट स्टूडेंट द रिमूव. बट दैट कैन नॉट बी प्रिडिक्टेड अबाउट, द सेम कैन नॉट बी प्रिडिक्टेड अबाउट मिस्टर क्रोकर हैरिस. ऑल राइट, दे जस्ट वॉन्ट डेयर, यदि दूसरे यदि इस वर्क को देते, दे जस्ट वुडंट डेयर, तो उनकी इतनी हिम्मत नहीं होती कि वे उस लड़के को, उस स्टूडेंट को वो रिमूव न दें, वो डिविजन न दें आफ्टर हिज टेकिंग एक्स्ट्रा वर्क, यदि वो स्टूडेंट एक्स्ट्रा वर्क ले लेते हो. बट दो शॉर्ट ऑफ रूल्स डोंट अप्लाई टू द क्रॉक, लेकिन इस तरह के जो रूल्स हैं ये क्रॉक के ऊपर अप्लाई नहीं होते. एंड ही हैज शॉर्टन द नेम ऑफ हिज टीचर, इंस्टेड ऑफ सेइंग मिस्टर क्रोकर हैरिस इन अ रिस्पेक्टफुल मैनर, ही सेज द क्रॉक मिस्टर क्रोकर हैरिस, देन ही कंप्लीट्स हिज नेम. आई आस्क्ड हिम, मैंने उससे पूछा था yesterday outright if he had given me a remove, and do you know what he said sir, aur maine pucha tha yesterday the previous day directly if he had given me a remove, ki usne mujhe agli class mein promote kar diya ya nahi kar diya, and do you know what he said, aur Teplo kehta hai ki tum jante ho sir unhone kya kaha, aur ye kya kaha is reaction ko hum next video mein dekhenge. ठीक है, अब तक के लिए आपको इस लेसन को रीड करना है और इस कन्वर्सेशन को अच्छी तरह से समझना है.